हेलो दोस्तों, मेरा नया ब्लॉग वीडियो में आप लोगों को फिर से स्वागत है। दोस्तों मैं आज अपने हाथ से मैं बनाने जा रहा हूँ चिकन। दोस्तों कैसा होगा मुझे पता नहीं, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ बनाने के लिए। दोस्तों चलो दोस्तों, फिर आप लोगों को उसी वीडियो में दिखाने वाला हूँ आज। चलो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा हुआ मुझे पता नहीं, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों ब्लॉग बनाने के लिए। दोस्तों जैसा होगा प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, आप लोग सपोर्ट करना मुझे।